हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ बड़ी से बड़ी खांसी हो या कफ जमा हो, बलगम हो, उसे कैसे ठीक करें। तो उससे पहले लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को, ताकि नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आती रही। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ। रेसिपी LS एमरोलेक्स हाइड्रोक्लोराइड, ये सिर्फ है 60 ml में रेसिपी LS। और ये बच्चों का कफ जमा हो उसमें काम आती है, बच्चों को ठीक रखती है खांसी के अंदर। तो लगभग 60 ml में आपको मेडिकल से मिल जाएगी और इसका प्राइस है लगभग 65 रुपये। आसानी से मेडिकल से मिल जाएगी। तो आप ये बच्चों को दे सकते हैं। 60 ml में छोटी सिरप है। उसके बाद ये बड़ी आती है, बड़ों के काम आती है एम्ब्रोलेक्स हाइड्रोक्लोराइड, ये जेब्रो LS। छाती में कफ जमा हो, काफ़ी दिन से कफ जमा हो या सांस लेने में दिक्कत हो, तो आप ये बच्चों को दे सकते हैं। और उसके बाद आ जाते हैं, ये 100 ml में आपको मेडिकल से मिल जाएगी। लगभग इसका प्राइस है 110 रुपये। और उसके बाद आते हैं रेलिन LS एम्ब्रोबिल हाइड्रोक्लोराइड, भी इसके अंदर है। और ये आपको 60 रुपये मेडिकल से मिल जाएगी। 60 ml में है ये बच्चों को और बड़ों को आप दोनों को दे सकते हैं। बड़ों को आप जेब्रो LS 100 ml बड़ी दे सकते हैं। और उसके बाद आ जाते हैं सूखी खांसी के लिए आस्ताकाइन DX। यदि किसी को सूखी खांसी हो और बलगम वगैरह, वो भी ठीक कर देगा। तो 60 ml में ये भी आपको मेडिकल से मिल जाएगी। और इसका प्राइस बता दूँ मैं, लगभग 50 रुपये के पास होगी। तो आप इन चारों में से कोई भी दे सकते हैं। ये सिर्फ सूखी खांसी में काम आ सकती है। और LS आप जिसमें खांसी में बच्चों को और बड़ों को दे सकते हैं। डॉक्टर की राय लेके, और कफ जमा हो वो भी ठीक करेगा। डॉक्टर की राय ले और ये बच्चों को और बड़ों को आप दे सकते हैं। धन्यवाद।